हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। सो केवीएस जीएसए के रिज़ल्ट आने के बाद काफ़ी लोगों में कन्फ्यूजन्स हैं, काफ़ी लोगों में क्वेश्चंस हैं कि ये जीएसए का सीपीटी कैसे होगा या उसका टाइपिंग टेस्ट कैसे होगा। सो मैंने इसीलिए 3-4 दिन 5 दिन ले लिए सारी इन्फॉर्मेशन गैदर करने के लिए, सारी इन्फॉर्मेशन को अच्छे से कंबाइन करने के लिए, ताकि आप तक जो भी इन्फॉर्मेशन आए वो एकदम प्रॉपर आए और एकदम करेक्ट आए। सो ठीक है, मैं आज स्टार्ट करता हूँ। सो जैसा कि आप सबको पता होगा कि आपके सीपीटी की और जो टाइपिंग टेस्ट की डेट है वो 13 मई की डेट है, और 13 मई यानी सैटरडे। और उस दिन ही मतलब आपके एडमिट कार्ड जो हैं वो 11 मई से आना स्टार्ट हो जाएंगे। सो उसके लिए परेशान मत होइए। पहली क्वेरी का तो यही जवाब हो गया। बहुत लोग पूछ रहे थे कि भाई एडमिट कार्ड कब से आएंगे। 13 को मतलब आपका एग्ज़ाम है सीपीटी का, टाइपिंग टेस्ट, और अभी तक एडमिट कार्ड, तो एडमिट कार्ड आपके 11 मई से ही आ पाएंगे, जैसा कि वो वेबसाइट पे भी उन्होंने शो किया हुआ है केवीएस ने। फिर अब हम बात करते हैं कि सिलेबस के बारे में, जैसे सीपीटी के सिलेबस के बारे में। सबसे पहले हम सीपीटी के बारे में पूरी जानकारी देंगे, सारा चर्चा करेंगे, और उसके बाद हम टाइपिंग टेस्ट पाएंगे। तो पहले मैं सीपीटी के बारे में सारी आपको जानकारी देता हूँ। देखिए, सीपीटी जो होता है, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, वो सिर्फ आपकी कंप्यूटर नॉलेज चेक करने के लिए है। उसमें देखिए, सबसे पहले कोई बहुत हाई फाई क्वेश्चंस नहीं आएंगे जो बहुत लोग, मैं देख रहा हूँ यूट्यूब पे बहुत खतरनाक क्वेश्चंस करा रहे हैं या बहुत हाई लेवल का पढ़ा रहे हैं। ऐसा नहीं है, क्योंकि उस वजह से बहुत बच्चों का कॉन्फिडेंस मतलब बहुत लूज़ होता है। तो ऐसा नहीं है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। मैंने भी सीपीटीज़ वगैरह दिए हैं, ठीक है, जेएसए केवीएस का नहीं दिया है, बट मैंने एनवीएस का दिया हुआ है। सो मैं बिल्कुल बता सकता हूँ, और कि ऐसा नहीं है। आप सीपीटी के लिए इतना इतना ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत हल्का पेपर आता है। अब देखिए, जैसा कि बाइफरकेट किया है केवीएस ने कि आपका सीपीटी का सिलेबस जो होगा वो सिर्फ 5 पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक एमएस एक्सेल, दूसरा एमएस पावर पॉइंट, फिर एमएस एक्सेस, फिर एमएस वर्ड और इंटरनेट। और उन्होंने 100 मार्क्स का बताया है पूछेंगे, यानी 100 क्वेश्चन आएंगे आपके, जिसमें से 20 क्वेश्चन एक्सेल से, 20 पावर पॉइंट से, 20 एक्सेस से, और 20 वर्ड से, और 20 इंटरनेट से। सो आपके कुल मिला के हो गए 100 क्वेश्चंस, और उन 100 में से सिर्फ ये क्वालिफाइंग मार्क्स के लिए है। दैट मीन्स 40% क्वालिफाइंग रखा जाता है फॉर जनरल कैटेगरीज। मोस्ट प्रोबेबली शायद ये सब कैटेगरीज कराएगा, और अगर चेंजमेंट होगा तो 5% आप कैटेगरीज जो हैं वो 5% कम कर सकते हैं अपना, 35% उनका कर लीजिए, वरना 40% ही रहता है आमतौर पर सभी का। तो यानी 100 में से आपको 40 नंबर लाने हैं, यानी उस 40 नंबर में कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। यानी आप 100 नंबर का अटैम्प्ट अगर करेंगे तो अगर आप गलत भी अटैम्प्ट कर रहे हैं तो मार्क्स नेगेटिव नहीं होगा। विदाउट एनी नेगेटिव मार्किंग आपको 40 नंबर लेके आना है, ठीक, 100 में से 40 लाना। ये तो हो गई पूरी सीपीटी की बात। अब सीपीटी के बारे में तैयारी कैसे करें, बहुत लोगों के क्वेश्चन ये भी हैं। तो सीपीटी की तैयारी देखिए, आप चाहें तो यूट्यूब से भी कर सकते हैं। बहुत से टीचर्स हैं और बहुत से चैनल्स हैं जो थोड़ा पढ़ा रहे हैं। ज़्यादा बहुत हाई लेवल के क्वेश्चंस को लेकर परेशान मत होइएगा, नज़र देख लीजिए, ठीक है, याद हो रहा है वेरी गुड, नहीं हो रहा है तो इतना परेशान नहीं होना है। और बुक्स भी कुछ अवेलेबल हैं मार्केट में, जो टीसीएस के कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चन जो आए हुए हैं। मे बी आप एसएससी ले सकते हो, एसएससी के जो सीपीओज़ वगैरह में, या जो भी एसएससी के एग्ज़ाम्स वगैरह में कंप्यूटर्स बेस्ड क्वेश्चंस आते हैं, कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट रिलेटेड, आप वो बुक्स परचेज़ कर सकते हो। बट सिंस एक हफ्ते का ही टाइम है अब, तो बुक्स परचेज़ करोगे तो उनको कंप्लीट नहीं कर पाओगे, तो वो भी एक हेडेक बनता है। तो मोस्टली मैं प्रेफर करूँगा कि आप लोग यूट्यूब्स के थ्रू ज़्यादा बेहतर है कि आप उससे पढ़ें, या कोई पीडीएफ वगैरह आपको कोई लिंक मिल जाए तो आप उसको कर लें। और मॉक्स दे सकते हैं, ऑनलाइन टेक्स्ट बुक वगैरह के मॉक्स हैं और भी हैं, आप और चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हो गई सीपीटी की पूरी जानकारी। अब मैं बात करता हूँ टाइपिंग टेस्ट की। अब हम बात करते हैं टाइपिंग की। देखिए, टाइपिंग जो आपका होगा वो सबसे पहले, देखिए आप जैसे एग्ज़ाम सेंटर में जाएंगे, आपका सबसे पहले वो सीपीटी लेंगे। सीपीटी होने के बाद, सीपीटी आपको पता ही होगा 45 मिनट्स का होगा। 45 मिनट्स में आपको 100 क्वेश्चन अटैम्प्ट करने और उसमें 40 मार्क्स लाने हैं। उसके बाद जैसे ही आपका सीपीटी कंप्लीट होगा, उसके अराउंड 10 या 15 मिनट का आपको गैप मिलेगा, और उसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट होगा।
टाइपिंग टेस्ट में भी सबसे पहले आपको मॉक टेस्ट अप्लाई करना पड़ेगा, ताकि आप लोग अपने सारे कीज़ वगैरह ठीक से काम कर रही हैं कि नहीं, सब अच्छा से कीबोर्ड वर्क कर रहा है कि नहीं, वो चेक करने को मिलेगा। वो शायद मॉक टेस्ट भी अराउंड 2 से 5 मिनट के बीच का हो सकता है। फिर उसके बाद जैसे आपका मॉक टेस्ट कंप्लीट होगा, फिर आपको 2 या 3 मिनट का ब्रेक मिलेगा, और उस 2-3 मिनट के ब्रेक के बाद आपका मेन टाइपिंग टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। टाइपिंग टेस्ट आपको पता ही होगा कि 10 मिनट का होना है। 10 मिनट में आपको इंग्लिश वाले, जो लोग इंग्लिश में टाइपिंग करेंगे, उनको 35 पर मिनट्स के हिसाब से 17,050 की डिप्रेशंस पर आवर की स्पीड से आपको टाइप करना है, और हिंदी वालों को 30 वर्ड्स पर मिनट के हिसाब से 1500 की डिप्रेशंस करने हैं। उसके बाद हम बात करते हैं कि अच्छा, कन्फ्यूज़न काफ़ी सारी ये है कि वर्ड्स हाईलाइट होंगे या नहीं। तो जी हाँ, बिल्कुल। जैसे ही आप जिस वर्ड पे होगे, आपका वो वर्ड हाईलाइट होता रहेगा। जैसे आप अगर कोई सेंटेंस वगैरह है, जैसे राम इज़ नॉट हेयर, तो अगर आप सबसे पहले राम पे हो तो राम हाईलाइटेड वर्ड होगा, मे बी येलो, मे बी ग्रीन, हाँ सॉरी येलो होगा। और जैसे ही आप राम लिख चुके, अगर आपने राम की स्पेलिंग RAM की जगह REM कर दी तो गलत हो जाएगा, तो आपको रेड कर देगा वो। और फिर आगे राम के बाद वाला सेंटेंस जो होगा, वो आगे वाला सेंटेंस में अपने आप, सॉरी सेंटेंस बता रहा हूँ, जो आगे वाला कैरेक्टर होगा वो कैरेक्टर पे अपने आप ही बढ़ जाएगा। ऐसे ही वो पैराग्राफ के हिसाब से भी होगा। जैसे ही पैराग्राफ कंप्लीट होगा, वो तुरंत आगे बढ़ जाएगा। आपको कहीं स्क्रॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मतलब आपको सिर्फ 10 मिनट में सिर्फ कीबोर्ड पर उंगलियां प्रेस करनी है। आपको माउस को टच करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये बात तो क्लियर हो गई ना। अच्छा, कोई फ़िलहाल प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल, और अगर आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लग रही हो तो प्लीज़ डू लाइक द चैनल और वीडियो प्लीज़। अब बात करते हैं कि कौन सा इनकरेक्ट होगा, कौन सा करेक्ट होगा। तो जैसे आप प्रैक्टिस कीजिए तेज़ी से टाइप करने की, क्योंकि अगर आप 40 के अराउंड स्पीड पहुंचा ले जाते हैं, जो कि मतलब इतना आसान नहीं होने वाला है, बट फिर भी प्रयास कीजिए 35 to 40। जैसे हिंदी वाले 35 तक पहुँचें और इंग्लिश वाले 40 तक, क्योंकि अगर आप 40 तक करते हैं तो 10 मिनट में आप पूरी कंप्लीट कर लेंगे। हर हाल में 8-10 क्या 8, 7.5-8 मिनट में कंप्लीट कर लेंगे। अगर आपने फिर बीच में गलतियाँ भी की होंगी, सिंस हाईलाइटेड वर्ड्स का है कि अगर आपके रॉन्ग अटेम्प्ट हैं तो वो हाईलाइट कर रहा होगा रेड कलर से कि आपने ये रॉन्ग किया, वो रॉन्ग किया। तो अगर आप 8 मिनट में कंप्लीट कर लेते हैं तो 2 मिनट में पूरा पैसेज आप फिर से रिव्यू कर सकते हैं, और जहाँ जहाँ गलतियाँ उन्हें ठीक कर सकते हैं विद 100% एक्यूरेसी। तो अब आप अपने आप ही सोचिए कि आप खुद ब खुद सेलेक्ट हो जाएंगे। तो बेटर है आप अपनी टाइपिंग पे बहुत बेहतरीन फोकस कीजिए, क्योंकि CPT मुझे नहीं लगता शायद ही कोई हो जो फेल करे। मोस्टली लोग CPT क्लियर करेंगे। 40 मार्क्स 100 में कोई प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन नहीं होगी, सब लोग क्लियर कर लेंगे, क्योंकि वो सब प्री क्वालिफाई करके आए हैं JSA का। तो वो सब ऑलमोस्ट क्लियर कर लेंगे, क्योंकि वहाँ भी कंप्यूटर था तो सबने ही पढ़ा होगा, और बहुत हार्ड लेवल नहीं पूछेगा CPT में। तो इसलिए आपका सारा गेम चेंज करेगी टाइपिंग। तो प्लीज़ टाइपिंग पे फोकस कीजिए, अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, और प्लीज़ डू लाइक एंड शेयर द वीडियो अगर आपको पसंद आए, एंड प्लीज़ सब्सक्राइब। थैंक यू।